जय हिंद मित्रों, हम लोग आचार्य सोलर सिस्टम से है और ये हमारी यूट्यूब चैनल है। जिसे अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया नीचे दिए गए लाल बटन को क्लिक करें और सब्सक्राइब करें और आने वाले सभी वीडियो का लाभ उठाएं। आज हम आपने दिखाने वाले हैं सोलर वाटर हीटिंग सिस्टम ग्लास ट्यूब टेक्नोलॉजी। आप देख रहे हैं फार्म सन सोलर वाटर हीटर है। ये 300 लीटर कैपेसिटी है इसकी और ये प्लम्बिंग किया गया है। इसमें 30 ग्लास ट्यूब आती हैं। इसमें गैल्वेनाइज का स्टैंड आता है, बहुत बढ़िया, बहुत मजबूत। ये आउटर कवर है गैल्वेनाइज का, ये गैल्वेनाइज की निप्पल है और इनर टैंक भी इसका गैल्वेनाइज का आता है। और ये इसका साउथ फेसिंग है। अभी मैं जिस टाइप से वीडियो उतार रहा हूँ, जिस डायरेक्शन में, वो साउथ डायरेक्शन है। तो क्या होता है, दिन भर ये गर्म होता है, सूरज की रोशनी इस ग्लास ट्यूब पे पड़ती है तो अंदर ग्लास ट्यूब का पानी गर्म होता है और धीरे धीरे सारा दिन गर्मी पड़ने कर ये पूरा पानी 300 लीटर का गर्म हो जाता है। इसे थर्मोसाइफन प्रिंसिपल बोलते हैं। तो ग्लास ट्यूब का पानी पूरे टैंक के पानी को गर्म कर देता है। ये ऊपर एक एयर वेंट दी गई हुई है जिसमें उबलता हुआ पानी मिलता है, तो ये एयर यहाँ से निकल जाती है। ये फार्म सन कंपनी है मित्रों, गुजरात की सबसे पुरानी कंपनी है। 5 साल की वारंटी है, बहुत बढ़िया क्वालिटी, बहुत बढ़िया सर्विस है। तो आप देख सकते हैं इसमें हमने कई बार आपने देखा होगा कि ठंडे पानी की टंकी ऊपर होती है, सोलर की नीचे होती है, और किसी के घर में जो ठंडे पानी की टंकी ऊपर नहीं होती तो इस तरह से आप लोग कनेक्शन कर सकते हैं। उसमें करना ये होगा कि जो मोटर का कनेक्शन आता है वो डायरेक्टली हम लोगों ने यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे। तो मोटर से जो पानी चढ़ेगा वो डायरेक्टली सोलर हीटर में आएगा और जब सोलर हीटर पूरा भर जाएगा तो उससे ओवरफ्लो होके ये पाइप से ये ठंडे पानी की टंकी में भरेगा। ठीक है, तो इससे फ़ायदा ये होगा कि आप जो भी यूज़ करोगे तो मिक्स नहीं होगा। तो हर सुबह जब आप लोग नहा लेते हो तब नहाने के बाद एक बार मोटर चालू करना है, टंकी भर जाएगी सोलर की और ठंडे पानी की, दिन भर गर्म होगी और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसमें 2 एयर वेंट दी गई हुई है और यहाँ से हम लोगों ने गर्म पानी लिया है, CPVC पाइप, और ठंडा पानी यहाँ से लिया है। मोटर का कनेक्शन डायरेक्ट यहाँ पे दिया हुआ है और ये ओवरफ्लो का कनेक्शन है। ये बीच में एक इलेक्ट्रिक बैकअप की ऑप्शन आता है। अगर बारिश के सीज़न में धूप नहीं निकलती तो इलेक्ट्रिक बैकअप से आप लोग कर सकते हो, मगर जिसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। कंपनी बहुत बढ़िया क्वालिटी है, गर्म पानी पूरा मिलता है। इसका स्टैंड भी काफ़ी मजबूत आता है, गैल्वेनाइज का। तो मित्रों, अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना ना भूलें और वीडियो शेयर करना ना भूलें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें नीचे दिए गए लाल बटन को, जैसे कि आने वाले सभी वीडियो का आप लोग लाभ उठा सकें। एक बार मैं फिर से चारों ओर से आपको दिखा देता हूँ। ये फार्म सन कंपनी है, गुजरात की सबसे पुरानी कंपनी, बहुत बढ़िया क्वालिटी, 5 साल वारंटी। इन लोगों के घर में 7 से 8 लोग हैं। ये 300 लीटर काफ़ी इनफ है इसके लिए। ये 3 लेयर का ग्लास ट्यूब आता है जो 90% से ज़्यादा इसका एब्जॉर्प्शन रेट है। इसको ग्लास ट्यूब कलेक्टर बोलते हैं, सूरज की गर्मी को कलेक्ट करता है ये, और तकरीबन 6 फीट बाय 7 फीट की ये जगह रोकता है यहाँ पे टेरेस पे। तो अगर इसको आपको ख़रीदना हो तो हमें संपर्क कीजिए। हमारा नंबर है 7383865459 और हमारी वेबसाइट भी है acharyasolar-system.com। आप हमें ईमेल भी भेज सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है acharyasolar-system@gmail.com। थैंक यू, जय हिंद।